जैसे जैसे मौसम गर्मी से सर्दी या सर्दी से गर्मी की तरफ बढ़ता है, वैसे वैसे दिन और रात के तापमान में काफी फर्क आ जाता है, जिसकी वजह से बहुत से लोगों को लगातार छींकें आने लगती हैं, नाक बहने लगता है, खांसी, जुकाम और बुखार जैसी बीमारियां लग जाती हैं। A&N हेल्थ केयर इन हिंदी के इस वीडियो में हम आपको मौसम के बदलने से होने वाली छींकें, खांसी, जुकाम और बुखार से बचाव का आसान घरेलू उपाय बताने जा रहे हैं। मौसम के बदलने से दिन और रात के तापमान में काफी फर्क आ जाता है, जो कि इंसानी शरीर में बीमारियों का कारण बनता है। ठंडे या सादे पानी के स्थान पर गुनगुने या हल्के गर्म पानी का सेवन करने से हमारा शरीर का तापमान कंट्रोल में रहता है और मौसम के बदलने से होने वाली बीमारियों से शरीर बचा रहता है। तो आज और अभी से गुनगुने गर्म पानी का प्रयोग करना शुरू कीजिए और मौसम के बदलने से होने वाली बीमारियों से बचे रहिए। दोस्तों, अगर आपको मेरे द्वारा दी गई यह जानकारी पसंद आती है तो कृपया इसे अन्य लोगों के साथ भी शेयर कीजिए। धन्यवाद।